भाइयों को नमस्कार। ये जो आप गाय देख रहे हैं ये सेकंड लैक्टेशन काफ है, मेल कॉल्फ वाली है। सेकंड लैक्टेशन में है, इसके लिए जो मेल काल्फ है। 14-15 लीटर वाली गाय है। बहुत ही इसके नीचे अच्छा जिंदा है, जड़ धनवाट, बहुत सीधी गाय है। ये क्या है, अभी फार्म पे आज ही आई है, लॉन्ग डिस्टेंस से, इसलिए इसने चारा नहीं खाया अभी। काफ़ी थकी हुई लग रही है, इसलिए आपको ये बहुत ही अच्छी सुंदर गाय है। इसका आप जड़ देख सकते हैं, थन लंबी लंबी है, बहुत ही सुंदर इसकी दुहाव है, कड़ाव है। ये इसके आप कान देख सकते हैं, तो मत्था आप देख सकते हैं। हम इसका हम बहुत ही शानदार इसका हम्प है, बहुत ही सीधी, बहुत ही सच्ची गाय है, बहुत ही प्यारी गाय है। सिंगल कलर गाय, एक ही कलर की गाय है। अभी आप देख सकते हैं इसका पेट भूखा है, तो चारा पानी कुछ नहीं खाया अभी। आज ही आई है मेरे फार्म पे, आज ही 2 घंटे पहले ही आई है। अभी ये लंबा सफ़र तय करके आई है, अभी 2-4-5 दिन लेगी सेट होने में। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे आप लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सभी भाइयों को नमस्कार, धन्यवाद।